भाई हटो सामने से हटो शहजाद आलम साहब से गुजारिश करूँगा कि वो कुरान मुकद्दसा की तिलावत से आगाज़ करें।
الحمدللہ وکفا وسلام علی حبیبہ الذی اصطفیٰ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی اس تقریب سعید میں بحیثیت سرپرست خادم آستانہ عالیہ قادریہ محمدیہ کالپی شریف کا صاحب سجادہ بحیثیت سرپرست اس بزم میں حاضر ہوں۔ میرا موقف وہی ہے جو ہمارے اسلاف اور ہمارے بزرگوں کا موقف، اہل سنت والجماعت کے موقف سے تعلق رکھنے والے آج کی اس بزم میں حاضر ہیں۔ حالات تو زمانے کے ایسے نہ تھے کوئی کہ اس طرح کی تقریب ہو، مگر ہمارے احباب کے اسرار پر جماعت اہل سنت والجماعت کے قدابر علماء اہل سنت کی تشریف آوری ہے۔ آج کی اس بزم سعید میں سرپرست ہونے کی حیثیت سے میں اعلان کرتا ہوں کہ آج کی اس گفتگو میں کہ متکلم مناظر اہل سنت حضرت علامہ مفتی اختر حسین صاحب قبلہ قادری رضوی علیمی، صدر شعبہ افتاء جامعہ علیمیہ جمدہ شاہی، و ان کے معاون حضرت علامہ حافظ و قاری مفتی شہزاد عالم صاحب قبلہ، خادم جامعۃ الرضا مرکز اہل سنت بریلی شریف، یہ حضرت کے معاون ہوں گے۔ گفتگو جتنی بھی جو بھی ہوگی وہ اہل سنت والجماعت کی فکر کی روشنی میں ہم آپ حاضر کرنے حاضر ہوئے ہیں۔ بڑی سنجیدگی اور فکر کا ہمیں مظاہرہ پیش کرنا ہے، ہم کسی مسائل کے حل کے لیے یہاں حاضر ہوئے ہیں۔ زمانے کے حالات ایسے نہیں ہیں کہ کسی طرح کا تصادم یا کسی طرح کی کوئی فکر اور پیش کی جائے۔ بڑے سنجیدگی کے ساتھ میں دونوں اس جماعت کے اس تنظیم اس طرف سے جو صدر ہیں ان سے میں گزارش کروں گا کہ آپ اس کو ہینڈل دیکھیں اور آگے کی کارروائی کو آگے بڑھایا جائے۔ السلام علیکم۔ Hi. So can you tell me your name and which company you work at? My name is Rashmi and I work at حضرت علماء کرام، مشائخ ذوی الاحترام اور برادران اہل سنت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ میں سید سبتین حیدر، خادم سجادہ خانقاہ عالیہ قادریہ برکاتیہ، بحیثیت سرپرست طرف آخر اور بحیثیت حکم یہاں پہ حاضر ہوں، اور حکم میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ یہ جب میں یہاں پہنچا تو مجھے معلوم ہوا کہ یہ دو تحریریں میرے سامنے ہیں ہر دو طرف کی۔ ایک آدھ بس بات عرض کروں گا میں، اور کچھ نہیں۔ سب سے پہلے قرآن پاک کی اس آیت کے عنوان کے تحت، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اريد الا الاصلاح ما استطعت وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت الیہ انیب۔ حضرات گرامی، مجھے جو حالات معلوم ہوئے تھے، میں آپ حضرات کی توجہ خاص طور پہ چاہوں گا، مجھے جو یہاں پہ حالات معلوم ہوئے تھے وہ یہ کہ اہل سنت کے دو پھڑ ہیں، دو فریق ہیں جن میں آپس میں کچھ مسائل پر
कहा सुनी हो गई है और वो मामला जो हैं कशीदा हो गए हैं, ये मुझे परसों पता चला। मैं यहाँ पे हाजिर हुआ इन दोनों की इस्लाह करने के लिए, यहाँ पे हूँ तो पता चला कि यहाँ पे मुनाजरे का माहौल पैदा हो गया है। ये जो तहरीरें मेरे सामने हैं इनके अंदर मुझे ऐसा कोई मसला नहीं दिखता कि जिसके अंदर जिस पे मुनाजरा किया जाए। लिहाजा मैं आप हजरात से ये गुजारिश करता हूँ कि आप लोग तशरीफ़ लाए हैं, बहुत शुक्रिया, आप अपना हुक्म लगा दें। उसके बाद चूंकि हम तो इसमें इंक्लूडेड थे ही नहीं, अब हमारा नाम इसमें इंक्लूड कर लिया गया है और माशाल्लाह बहुत सारी बातें हो चुकी हैं, तो आप हजरात जो हैं वो इस पर अपना हुक्म लगाएं और उसके बाद इंशाल्लाह तबारक व तआला बाकायदा तैयारी के साथ आप हजरात के साथ मुनाजरा किया जाएगा और शराइत और जवाबित जो हैं तय करके फिर किया जाएगा। हाँ, इसमें नाकिस हैं, ठीक है, सामान वो हजरात जिन्होंने बार बार इसरार करके मुनाजरे के लिए बार बार चैलेंज किया, अब अभी ये गुफ्तगू सामने आई कि अभी कोई तैयारी नहीं, आगे तैयारी करके मुनाजरा किया जाएगा, तो फिर सामने से ये दावत कि मुनाजरे के लिए गुफ्तगू में दरमियान में बैठना है, या तो ये गुफ्तगू होती कि बैठकर कुछ मसाइल पर बात करना है, उसके बाद तय होने के बाद फिर मुनाजरा होगा, मगर तहरीर ये दी जा रही है बार बार, शासन को भी यही तहरीर दी गई, तमाम लोगों को भी ये तहरीर पहुँचाई गई कि मुनाजरा ही होना है। तो आपकी तरफ से मुनाजरे के लिए दावत दी गई, हमने आपकी चैलेंज को, आपने जो मुनाजरे का चैलेंज किया, हमारी जमात ने उस चैलेंज को आपके एक्सेप्ट किया, कबूल किया, जिन्होंने चैलेंज किया। अब वो शख्स इसकी वजाहत करें कि जिन्होंने ये तहरीर लिखकर दी है कि इस पर मुनाजरा होना है और इस पर बात होना है, तो अभी की गुफ्तगू दुरुस्त है या जो ये गुफ्तगू इससे पेशतर जो गुफ्तगू तहरीरी तौर पर लिखकर बातें दी गई वो उसके ऊपर क्या कहना हो? भाई चैलेंज किया हमने, आपके चैलेंज को एक्सेप्ट किया था। मैं दो बातें अर्ज कर रहा हूँ जी, चूंकि इस मसले में काफ़ी दिनों से मुझसे झांसी के लोग रबते में रहे, अब मैं नहीं जानता कि इसमें मौलाना अफजल बरकाती साहब कौन है, इनका पहले भी चैलेंज मुनाजरा दो अनावीन पर आ चुका था, मेरी थोड़ी तफसील हल्की सी सुन ली जाए, और हालात मुल्क के कैसे हैं सब लोग अच्छी तरह जानते हैं। इस मसले को मैंने तकरीबन 4 से 5 महीने तक टालता रहा और मैं ये कहता रहा कि उनको समझाइए, हो सकता है कि मौकिफ़ अहले सुन्नत उनकी समझ में आ जाए। पहले इनका चैलेंज मुनाजरा कापी के पन्ने पर लिखकर भेजा गया और वो अफजल बरकाती साहब ही की तहरीर थी, तो मैंने उस पर कहा कि ये कोई चैलेंज मुनाजरा नहीं होता है, इसको लेटर पैड पर लिखवा करके भेजा जाए। दूसरी नशिस्त हुई, उस दूसरी नशिस्त में बाकायदा चैलेंज मुनाजरा किया गया, जिसके पास जिसकी कापी हम लोगों के पास मौजूद है, और उसमें दो उनवान मुंतखब किए गए। पहला उनवान ये कि हम मौलाए कायनात रदी अल्लाह ताला अन्हु को विलायत और इमामत में पहला मानते हैं, खिलाफत में चौथा मानते हैं। दूसरा उनवान मुंतखब किया गया कि हजरत अमीर माविया सहाबी रसूल कातिब वही खालुल मोमिनीन रदी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में हम कफ़े लिसान का कौल करते हैं, जिसकी वजाहत चैलेंज करने वाले ने खुद ये की कि कफ़े लिसान का मतलब है कि ना तो तारीफ़ की जाए और ना ही मजम्मत की जाए। तो ये दो उनवान मुंतखब करके दूसरी बार फिर चैलेंज मुनाजरा करके और बाहमी
रजामंदी से ये सारी चीज़ें की गईं और उसके बाद एक नशिस्त हुई या आपसी गुफ्तगु हुई, प्रशासन को कुछ अपने शराइत भी पेश किए गए जो शराइत उनके पास भी मौजूद हैं, ऑन रिकॉर्ड हैं, और हम लोग चैलेंज मुनाजरा करने वाले नहीं हैं। चैलेंज मुनाजरा मौलाना अफजल बरकाती साहब ने किया और बार बार ये भी कहा कि हमारे पीर साहब इंशाअल्लाह इस पर गुफ्तगू करने के लिए आएंगे, जैसा कि खबर हमें मिली। अब मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ कि इतना लंबा मसला होने के बाद ये सारे मसले से लाइल्मी और उसके बाद ये कहना कि हमको इसका इल्म नहीं था, तो ये इसका मतलब या तो ये है कि मौलाना अफजल साहब ने सारा मसला आप हजरात से छुपा कर रखा, और अगर छुपा कर नहीं रखा है और ये मसला वाज़े तौर पर उन्होंने लिख कर दिया है, तो फिर ये सारा इंतज़ाम इंसराम और ये सारी चीज़ें इस बात को बता रही हैं कि जब हम लोग आ ही गए हैं तो या तो शराइत मुनाजरा पर बात कर लें और मुनाजरे की कोई डेट मुतय्यन कर लें, या फिर हमसे जैसा कहा गया था और लेटर में भी लिखा हुआ है कि हम लोग शराइत तो हो चुके दो बार, और ये एक की तहरीर नहीं है, तरफैन की तहरीर है जिस पर दोनों रजामंद हैं। आप बताइए दोनों की रजामंदी से वो तहरीर गई थी ना, हाथ उठाइए आप लोग, आप लोगों की रजामंदी से गई थी वो तहरीर, हम लोगों को तो मालूम नहीं। मैं बरेली शरीफ से ताल्लुक़ रखता हूँ, उस्ताद गिरामी हज़रत अल्लामा मुफ्ती अख्तर हुसैन साहब जमदाशाही से ताल्लुक़ रखते हैं, हम लोगों के पास ये चीज़ पहुँची और हम लोगों ने इनको भी समझाया और कहा उनको समझाइए, अगर ऐसा कोई मसला है बैठ कर बात करने की तो हम बैठ कर बात कर लेते हैं, लेकिन इसरार ये हुआ कि नहीं मुनाजरा ही होगा, मुनाजरा ही होगा। तो अब जब यहाँ सारी चीज़ें हो गई हैं, प्रशासन भी यहाँ मौजूद है, तो मैं गुजारिश करता हूँ कि या तो शराइत मुनाजरा तय कर लिए जाए या फिर असले मौके पर ही गुफ्तगू कर ली जाए ताकि आने का कुछ तो महासन निकले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। जैसा कि अभी हजरत ने कहा कि हम लोग आए हैं तो अब बात कुछ हो ही जाए, और ये जनाब अफजल बरकाती साहब ने मुनाजरा का चैलेंज दिया है, तो जहाँ तक बात इसे जो लेटर ये मुझे भी मिला है दो दिन या तीन दिन पहले व्हाट्सएप के ज़रिए से मुझे मिला ये लेटर, तो मैंने भी इनको बोला कि ये मुनाजरे के लिए, आप भी देख सकते हैं लेटर आपके पास होगा आप उसमें देखिए, मुनाजरे के लिए चैलेंज के लिए बड़ा नाकिस लेटर है ये। एक तो चैलेंज मुकाबला या इस तरह का कोई लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया गया है जिससे किसी को चैलेंज किया हो इसने, ये कह रहे हैं जिन दो मसाइल पर हमें मुनाजरा करना है, ये तो ऐसा लग रहा है जैसे किसी बात की खबर दे रहे हैं, किसको चैलेंज कर रहे हैं ये भी नहीं है, किसको चैलेंज कर रहे हैं ये बात वाजह ही नहीं है, तो सामने से आके कौन क्यों एक्सेप्ट कर रहा है कि हमें चैलेंज एक्सेप्ट कर रहा हूँ। एक तो चैलेंज है नहीं इसमें, सब लोग गौर से देख लें, चैलेंज नहीं है। और दूसरी बात, जो इन्होंने अपना मौकिफ जो भी इख्तियार किया है तो इस पे आपने क्या हुक्म लगाए हैं, जो इमाम साहब ताहिरुल क़ादरी रिज़वी साहब मुनाजरा करके ये क्या नतीजा निकालेंगे, ये इस पे ये क्लियर करें कि हमें हमने ये हुक्म इन पे नाफिज कर दिया है। आप इनको अहले सुन्नत में दाखिल करना चाहते हैं, मोमिन साबित करना चाहते हैं, मुसलमान साबित करना चाहते हैं, तो दलाइल दीजिए, आपने तो कुछ कहा नहीं, इनको क्या कहेंगे आप, क्यों मुनाजरा कर रहे हैं, कुछ कहना ही नहीं है आपको, कोई मकसद ही नहीं है इसका, कोई है ही नहीं है, जब मुनाजरा करना इसका आवस है, लघु है इस तरह से जो है। इसीलिए हमारे वकारे मिल्लत यहाँ पे हम लोग वाकई में ये जो है ना, इस बात को वहाँ से लेकर चलें कि हम इस्लाह लेकर चलें, अगर दोनों पक्षों में सुलह हो जाएगी तो ये बड़ी अच्छी बात है। हम मुनाजरा के कायल कतई नहीं हैं, आज तक हमने मुनाजरा की महफिल में शिरकत नहीं की, मुनाजरा करना हमारा जो है क्या कहते हैं पेशा नहीं है, हम मुनाजरा के कायल नहीं हैं, अपने आप को मुनाजिर कहलवाना पसंद भी नहीं करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मुसलह कहिए अगर हमको कहना चाहते हैं, नहीं कह सकते वो भी मत कहिए, हम इस्लाह पसंद हैं, इस्लाह चाहते हैं, फिर भी खैर आपकी बारगाह में अरीज़ा है, अगर आप मुनाजरा के खाहां हैं, नहीं मुनाजरा ही होगा, आप हुक्म लगा दीजिए,
खानकाह है बरकातिया के दरवाजे आपके लिए खुले हैं, इंशाल्लाह जो है आके वहाँ पे बैठ के चाहेंगे तो बात करेंगे, और डिबेट करना चाहेंगे, मुनाजरा करना चाहेंगे तो मुनाजरा होगा वहाँ पे। मेरी गुजारिश ये है, मेरी गुजारिश ये है कि जो भी गुफ्तगू हो रही है, फरीक हमने अपनी जानिब से मुतकल्लिम और उनका मुआविन किया, गुफ्तगू जो भी जिस पर हो या शरायत मुनाजरा पर हो या मुनाजरे पर हो, आप अपनी जानिब से मुतकल्लिम का इंतखाब कर दें और फिर उसके बाद आगे गुफ्तगू जिस जी पहली कमेटी ने, अब मुझे ये कमेटी बताए कि आप हजरात ने हम लोगों को किस लिए बुलाया है। इनकी कमेटी से पूछ, हम तो आप हजरात से बार बार यही पूछ रहे थे, क्यों बुलाया वो ये कमेटी, आप लोग हजरात बताएं कि आखिर हम लोगों को क्यों बुलाया गया, जब किसी उस पर बात होना ही नहीं थे, ना मुनाजरा होना है ना कोई उस पर वो होना है, तो फिर आखिर बुलाया क्यों गया, वजह क्या है इसकी। आप हजरात ने दूसरे पेज पर ये जो है आपने लिखा है अपना वाला, मुनाजरा तय पाया गया, मुनाजरा तय पाया गया, मुनाजरे की ताखीर तारीख तयन की बताई जाएगी, ये आप लिख रहे हैं उसमें कि मुनाजरा तय पाया गया, मुनाजरा आप तय कर चुके हैं। आप हजरात आज दोनों दोनों फरीकैन ने आपस में आपके आपस की गुफ्तगू में बैठकर आपने क्या डिसाइड किया, डिसाइड करने के बाद ही तो लेटर आपने आम किए हैं। मैं एक बात अर्ज कर रहा था, ये जो लेटर पैड मेरे हाथ में है, ये थोड़ा बताइए, मरकजी सुन्नी मदीना मस्जिद बाबुल इल्म फाउंडेशन, ये मोहर किसकी है, आप मुझे बताइए, आप हजरत बताइए, आप हजरत की मोहर है नहीं है, सदर मोहतरम कौन से हैं इसमें, आपकी तरफ के जो सदर हैं, जैसे इधर से शरीफ भाई हैं, उधर से कौन सदर मुंतखब किएगा, मैं उनसे थोड़ी सी बात पूछना चाहता हूँ, ये आप ही की है ना, तो इसमें शुरू में लिखा हुआ है मुनाजरे की दिनांक 22/10/2024 दोनों पक्षों की सहमति से, तो मैं मोहतरम जो आप हैं, नाम तो मुझे याद नहीं है, मैं आपसे थोड़ा सा अर्ज गुजार हूँ कि आप जो ये कह रहे हैं कि इसमें चैलेंज का कहीं लफ्ज़ नहीं है, एक मिनट मेरी बात सुन लीजिए, इसमें लिखा है दोनों पक्षों की सहमति से और नीचे साइन भी हैं और ऊपर इन लोगों ने जब चैलेंज मुनाजरा कबूल किया है, तो लिखा है जनाब मोहम्मद अफजल इमाम ख़तीब मदीना मस्जिद क्या केवर ठेकड़ी की तरफ से जो चैलेंज मुनाजरा किया गया, अगर वो चैलेंज मुनाजरा नहीं कर रहे थे तो उनको इस तहरीर पर एतराज़ करना चाहिए था कि मैंने चैलेंज किया ही नहीं है। वो मौलाना अफजल साहब कौन से हैं, ज़रा थोड़ा चेहरा नज़र आ जाए, आप बताइए आपकी मौजूदगी में ये तहरीर लिखी गई कि नहीं, है नहीं, नहीं ये वाली जो तहरीर आपने दी है ये आपकी तहरीर है कि नहीं है, जो दो उनवान पर आपने बात करने के लिए कहा है, नहीं इसी वाली उधर कर गई, ये हाफिज़ तारिक की तो इसी वाली है ना, ये वाली हाफिज़ तारिक की, ये जो दो अनावीन का इंतखाब किया था आपने, मैं मोहम्मद अफजल हुसैन बरकाती जो लिखा हुआ है, ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जिन दो मसाइल पर हमें मुनाजरा करना है वो मंदरजा जेल है। तो एक बात मैं मोहतरम समझ नहीं पा रहा हूँ कि आप कह रहे हैं चैलेंज मुनाजरा नहीं है, जबकि पहली ही लाइन है जिन दो मसाइल पर हमें मुनाजरा करना है, ये बाबुल इल्म फाउंडेशन का लेटर पैड है और इसके शुरू में लिखा हुआ है जिन दो मसाइल पर हमें मुनाजरा करना है वो मंदरजा जेल है, तो उसको चैलेंज मुनाजरा आप कैसे नहीं मान रहे हैं, क्या उसके लिए लफ्ज़ चैलेंज का होना ज़रूरी है, और अगर चैलेंज का होना ज़रूरी है तो आप इस तरफ देखिए कि जब इधर कहा गया कि जनाब मोहम्मद अफजल इमाम ख़तीब की तरफ से जो चैलेंज मुनाजरा किया गया, तो इमाम साहब को चाहिए था कि वो इनकार करते इस चीज़ का कि मैंने चैलेंज कब किया है, उन्होंने इनकार तो नहीं किया, उन्होंने दो उनवान खुद लिख कर दिए और अपने लेटर पैड पर दिए, एक बात। दूसरी बात यह है कि हुक्म लगाइए हम पर, अभी तो गुफ्तगू होगी ना, गुफ्तगू के बाद दलाइल सामने आएंगे, तब इंशाअल्लाह रहमान जो हुक्म शरा होगा वह बयान कर दिया जाएगा। आपकी तीसरी बात का मैं जवाब दे रहा हूँ, आप कह रहे हैं कि सुलह कर लीजिए, तो ये कोई घरेलू झगड़ा नहीं है,
ना बाप दादा का झगड़ा है, ना शादी का है कि भैया मना करके बिठा लो। आप पढ़े लिखे आदमी हैं, आप जानते हैं यहाँ पर जो भी बात होगी वो कुरान और हदीस और जो हमारे अदिल्लाए अरबा हैं उनकी रोशनी में होगी, और हुक्म शरा जिस पर जो लगेगा वो वाजे हो जाएगा। इसमें हम एक दूसरे के साथ गले मिलकर बात करके सुलह कर लें, ये सुलह वाला मसला ऐसा नहीं है। इसकी सुलह सिर्फ कुरान और हदीस की रोशनी में है, और कुरान और हदीस की रोशनी में सुलह उसी वक्त होगी जब हमारी आपसी गुफ्तगू इस मौके पर हो जाएगी। जी, आप इसको कह रहे हैं कि इसमें मुनाजरा का चैलेंज आपको समझ में आ रहा है, ठीक है, मैं आपकी बात ही अगर ले रहा हूं कि आपको मुनाजरा का चैलेंज समझ में आ रहा है, तो वही बात तो मैंने अर्ज़ की थी आपसे, आपको समझ में आ रहा है तो आप इनको जो है लगाइए इन पे, क्या आप इससे क्या अखज़ करेंगे, क्या इनको बनाएंगे, क्यों हम मुनाजरा करें। मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ये बात हुक्म शरा तो बात का मसला है ना, चैलेंज समझ में आ नहीं रहा है, चैलेंज लिखा हुआ है। अच्छा, आप थोड़ा सा एक मिनट, मैं अगर माजरत के साथ, इमाम साहब जो बैठे हैं, इमाम साहब जो बैठे हैं, हम एक दूसरे के तर्जमान बनने के बजाय आप इन्हीं से ज़रा माइक देकर के इनसे पूछ लीजिए कि इन्होंने दो दो बार चैलेंज किया कि नहीं किया और किस नियत से किया था, ये थोड़ी वजाहत कर दें, बात समझ में आ जाएगी। अपनी बात जो अर्ज कर लूँ उसके बाद जी जी बताइए जो क्या कहते हैं पूरी कर दी जाएगी। जी जी बताइए। है ना, मेरा नाम जो मुमताज़ हुसैन खान अज़हरी, जामिया रसूल का मैं खादिम हूँ। जी जी। है ना, इसमें लिखा है जिन दो मसाइल पर हमें मुनाजरा करना है, यही बात इसमें लिखी है। जी जी। है ना, करना है, पता चला इससे पहले कोई बात हुई है या नहीं हुई है, अगर कोई बात हुई है तो हमारे पास जो पेपर हैं इसमें कोई बात हमें दी नहीं गई है, हमारे पास नहीं पहुँची हो। अब देखिए, इसमें चैलेंज क्लियर उनका समझ में नहीं आ रहा है, और फिर अच्छा, सुनिए आप भी तौजीहुल, देखिए एक मिनट, तौजीहुल कौली बिमा ला यरदा बिहिल काइल के बजाय आप उन्हीं से पूछ लीजिए ना, आप कह रहे हैं कि चैलेंज समझ में नहीं आ रहा है, जब काइल सामने बैठा है तो इनसे कहलवाइए आप कि चैलेंज किया था कि नहीं किया था, आप उनकी तर्जमानी ऐसी कर रहे हैं जबकि काइल सामने मौजूद है। तो तर्जुमानी तो आप अपने हिसाब से भी तो कर रहे हैं इसकी। मेरी तरफ से तो जो बंदा है और जो चीज़ है, चैलेंज आपकी तरफ से था, हमने कबूल किया, इसलिए हम बोल रहे हैं। अब आप कह रहे हैं चैलेंज है नहीं, तो इसकी इसकी वजाहत वो करेंगे। जी, चैलेंज हमारी तरफ से नहीं था। नहीं हजरत, देखिए वाजे तौर पर इस बात को समझ लीजिए कि चैलेंज हमारी तरफ से नहीं था। तो ये फिर लेटर के बारे में मैं क्या कहूँ? ये लेटर के बारे में वही उसी चीज़ को देखने के लिए ही तो मैं आया हूँ मेरे भाई, उसी चीज को देखने के लिए। जब यहाँ पे पता चला कि आपसी तसादुम हो गया है। अच्छा, तो बातों को लेकर मौलाना अफजल साहब से पूछवा दीजिए फिर, इन्होंने चैलेंज नहीं किया है, आप बता दीजिए क्या था फिर, हम क्या समझे इसको, जो दो दो तहरीरें आपकी आई थी इसको हम क्या समझे। माइक दे दीजिए मौलाना अफजल साहब को। आप उलमा की बात चल रही है, माइक दे दीजिए। पहले करने वाला बता दे, मिला जिसको है वो बात का मसला। मैं आपको कोई चीज चेने गया तो पहले मैं बताऊंगा मैं देने गया था, आपने उसको हासिल किया तो आपका मरहला बात का आएगा ना, तो पहले जिसने किया है वो बताएं, वो या फिर ये कह दें इस बात को ना। अफजल साहब, आप क्या कहना चाहते हैं, आपने सामने से चैलेंज किया है उनको, नहीं किया है, आप अपनी बात वाजे करें। ठीक है हजरत, आपकी बात पे उनसे ही बात हम जो है उनको माइक दे रहे हैं। इसको चैलेंज किया है आपने? शरीफ भाई बात सुनिएगा ध्यान से, अब आपकी बारी है बोलिए। मौजूद सामईन अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये जो बात हो रही है चैलेंज मुनाजरा का, ये गालिबन 10 मई की बात है, 10 मई 2024। कमेटी के ज़रिए हमें खबर मौसूल हुई कि फिरोज़ भाई के ऑफिस पे बैठक होनी है इसी मैटर को लेकर के, तो हमने कहा ठीक है चलेंगे वहाँ। वहाँ गए तो मौलाना याकूब साहब थे और हज़रत कारी ताहिर साहब थे और हाफिज़ फुरकान साहब थे, तो वो तबीयत नासाज होने की वजह से फ़ौरन उठ के चले गए। तो
तो जब हम वहाँ गए, आपस में बात करने के लिए हम गए थे, जब वहाँ हम पहुँचे तो मौलाना याकूब तो यहाँ है नहीं और शरीफ भाई मौजूद हैं यहाँ। वहाँ हम गए थे आपस में गुफ्तगू करके मामला हल करने के लिए। उन्होंने कहा था कि इल्मी बात करने के लिए बाहर से उलमाए किराम को बुलाकर आपसे गुफ्तगू कराया जाएगा। ये 10 मई 2024 को बात हुई थी। हर हम लोग गए थे आपसी में बैठ करके बात करके इस मसले को हल करने के लिए, और उन्होंने कहा था बाहर से उलमाए किराम को बुलाया जाएगा, वो आएंगे, वही इल्मी मुबाहिसा करेंगे इस पर। उस वक्त हमारा कोई, और जब दूसरी नशिस्त में बैठक हुई, जब दूसरी नशिस्त हुई तो मैंने उस वक्त कहा भी था उनसे, हाफिज़ ताहिर साहब मौजूद हैं, मैं बोला कि मैं लिख करके देता हूँ, मैंने मौलाना याकूब साहब से ये भी कहा कि आपने ही कहा था कि आपसे इल्मी मुबाहिसे के लिए बाहर से उलमाए किराम को बुलाया जाएगा, अगर मैं झूठा हूँ तो आप कुरान सर पे रख करके कह दीजिए, मैं अपनी गलती तस्लीम करने के लिए तैयार हूँ। तो उस वक्त वो थोड़ी सी वो अपने मुद्दे से हट करके बात करने लगे और उन्होंने इस बात को स्वीकार ही नहीं किया दूसरी नशिस्त में कि मैंने कहा था कि बाहर से उलमाए किराम को बुलाया जाएगा। ये हकीकत है ये। अब आगे की बात बता दीजिए। और उसके बाद क्या नाम है, मुफ्ती अहमद रज़ा साहब भी थे जब दूसरी नशिस्त हुई थी हम लोगों की, सुबहान भाई के घर पर हुई थी, तो वहाँ हमने कहा था कि क्या नाम है, हम तो लिख करके देते हैं, आप हमारे ऊपर हुक्म क्या लगाते हैं। उस वक्त भी सारे लोगों ने हाथ उठा लिया था हमारे तरफ से, ये जो हमने लिख करके, ये हमारी सबसे बड़ी ये है मिस्टेक कि हमने लिख करके दे दिया था। लेकिन टोचर साहब इस जुमले पे गौर कीजिएगा, लेकिन मुनाजरे की चैलेंज मौलाना याकूब साहब की तरफ से किया गया था। ये उनकी कोई सनद, कोई दलील है आपके पास, कोई लेटर पैड है कि उसने चैलेंज मुनाजरा आपको किया हो? दलील आपको चाहिए ही नहीं। क्या कह रहे हैं? दलील आपको चाहिए नहीं, वो सामने खुद ही कह रहे हैं। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि वो ये कह रहे हैं कि मौलाना याकूब साहब ने चैलेंज मुनाजरा किया था, तो अब जो